आवाज तो आपने जरूर सुनी होगी। क्या आपने कभी गौर किया है, जब ट्रेन हॉर्न बजाते हुए पास आती है तो आवाज तेज और दूर जाते ही अचानक धीमी क्यों हो जाती है? इसके पीछे है तरंगों का डॉपलर प्रभाव। जब ट्रेन आपकी तरफ आती है तो ध्वनि की लहरें साउंड वेव्स सिकोल के पास पास आ जाती है। इससे फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है और हॉर्न हमें ऊंचा सुनाई देता है। जैसे ही ट्रेन दूर जाने लगती है तो ये तरंगे खिंच के दूर दूर हो जाती है। इससे फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है और आवाज हमें धीमी सुनाई देती है, जबकि हॉर्न की असल आवाज नहीं बदलती। ये केवल आवाज का ही नहीं बल्कि प्रकाश, लाइट की तरंगों पर भी लागू होता है। इसी से हम अंतरिक्ष में तारों की गति और ब्रह्मांड के फैलने को समझते हैं। साइंस के ऐसे ही रोचक तथ्य जानने के लिए हमसे जुड़े। धन्यवाद।